हेलो फ्रेंड्स, आपका आरपी गोट फार्म पे स्वागत है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट एंड बेल आइकन को प्रेस करिएगा। देखिए, हमारे फार्म की एक ब्लैक बंगाल नस्ल की बकरी है। ये ब्लैक एंड वाइट की मिक्सचर है और ये बकरी अवेलेबल फॉर सेल है। जिसको भी बकरी पसंद आए वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम नंबर डाल देंगे, उससे हमें वो संपर्क कर सकता है। देखिए, ये बकरी प्रेग्नेंट है। ये 6 दांत की बकरी है। ये यहाँ पे 2 बार बच्चे दी है। इसके दोनों बच्चे काफ़ी खूबसूरत हैं। देखिए, काफ़ी अच्छी तरीके से खाती पीती बकरी है। चलिए, इसके बच्चों से हम दिखा देते हैं आपको। इसके बच्चे नॉट फॉर सेल हैं। ये देखिए, इसकी पहली बकरी की बच्ची है। ये काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो की है। ये भी ब्लैक एंड वाइट एंड ब्राउन की मिक्सचर है। ये बकरी है। ये भी नॉट फॉर सेल है। ये इसका दूसरा बच्चा, ये भी 6 महीने का बच्चा है। ये बच्चा भी उसी नस्ल का बच्चा है, ब्लैक बंगाल नस्ल का। ये भी काफ़ी खूबसूरत बच्चा है। ये भी एक बकरी है। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए थैंक यू। हम मिलते हैं अपने अगली वीडियो में। अगर ये जिसको भी ये बकरी पसंद आए वो हमसे संपर्क कर सकता है।